Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today I'm going to take up a very important topic which is sorrow. And I am taking this topic sorrow because to my mind this is the basis of spirituality. Almost all the spiritualists in this world, they have come in this field or they have pursued this spirituality only because of the deep sorrow they have felt in their life. Sorrow is not only the sorrow of our daily life, but I think sorrow is much deeper than we usually think. We can take for example Gautam the Buddha. Buddha had entered in this field of his spirituality only due to sorrow, because in the later days of his life he witnessed many things which was very hurtful for the Buddha. He witnessed a dead body and he felt very sorrow. And he became very sorrowful in his heart, and he started thinking that would he also die, and he asked from his charioteer, and his charioteer also says to him, yes, he will also die. So these experiences gave the Buddha very deep sorrow. And because of this sorrow, he decided to take up this path of spirituality, and he wanted to know what is the origin of this existence, what is God, what is death, what is life. Okay, all these fundamental questions of life started triggering in his being. And you can take the example of many other spiritualists like Bhagwan Mahavir and many others, whom we don't know, we don't have any idea. So this sorrowfulness, this sorrow is the basis of this spirituality. And Buddha has said there are three basic truths. Okay, one is the unawareness of this sorrow. Men are unaware of this sorrow. We feel sorrow, but we are habituated to feel sorrow. We are not aware of it. We don't want to wake up from this sorrow. We don't want to take up a different journey, how to get rid of this sorrow. So this is the first basic fundamental truth. Second fundamental truth is the Arya Satya is how to get rid of this sorrow. And the third is there is a path, there is the spiritual path, you can say, to understand this state of sorrowfulness, the state of sorrow, and how to come out of it. What is the basis of this sorrow? Today we will try to understand the basics of sorrow. Okay, how does this sorrow you can say, how does it lead to the path of spirituality from the yogic science point of view? One thing is very clear in yogic science. Yogic science believes that any kind of experience felt or experienced by the Jivatma is the real cause of sorrow. What happens in the experience? Experience is nothing but the attachment and detachment, sandhi and vichhed. Whenever we meet somebody, Jivatmas or fundamental units come together, then there comes a feeling. And that feeling gives us a base, okay? And we become habituated to live
in that experience only. And whenever that experience goes away, because sometimes or later the experience will come and experience will go, things will be collected, they will be, you know, they will come together and they will go away. So there will be sandhi and vichhed, right? There will be we come together and then we part away from each other. So this is the basis of sorrow, any kind of experience. And mind you, the jivatma, the single unit of life, okay, is so subtle that it has no experience. There is consciousness, there is action in that, right? It is full of energy, but there is no such thing as experience in the jivatma. The moment it starts experiencing something due to coming together, due to some kind of relationship with other fundamental units, with other particles, okay, then a feeling starts coming into being, and from that feeling, we are so attached with that feeling that we identify with that feeling, and that feeling gives us a kind of or a sense of security. And till that security remains with us, okay, we feel secure and we don't want to lose this kind of experience. And the moment it gets lost, okay, it parts away from our being, okay, we start feeling sorrow. And this sorrow has become so deep rooted in our being that we are always being controlled by this sorrowfulness, by this sorrow. And a spiritual path is nothing but the path of how to get out of this sorrow and how to come to realize our real being, our real nature, our mool, which is the three principles, okay, the energy of consciousness, the prakriti and jivatmas. In its original state, okay, there is no experience, no such kind of experience. There is neither the experience of happiness nor the experience of sadness. There is no experience. And when there is no experience, it means we are in our real state, in our real nature. So I would like Sharmaji to explain again the sorrowfulness or dukkh, okay, which is called in Hindi or Sanskrit dukkh. And dukkh is a very, very important, significant word in the spirituality. Sharmaji, yogic science ke hisab se, दुख का क्या सिग्निफिकेंट है, क्या इम्पोर्टेंस है अध्यात्म में? अध्यात्म में जो योगिक साइंस से के आधार पर अगर हम देखें गहराई में जाकर के, तो जो दुख है वो एक जहाँ पे जीव आत्मा की बात हो रही, वहाँ एक चेतन प्रक्रिया है, वहाँ किसी तरीके का कोई निर्माण की या किसी क्रिएटिंग की या कोई की चीज किसी आकार और साकार निराकार की चेतन प्रक्रिया जो है, वो उसमें साकार निराकार की प्रक्रिया वहाँ पर जो चेतन में तो है, वो चीज़ मौजूद है, मगर वो एक निर्माण के केंद्रित होकर के किसी चीज़ को बनाने की प्रक्रिया में नहीं है, मगर वो बनाने की प्रक्रिया उसी को लेकर के आएगी। तो उसके साथ जब लेकर के आती, तो ये एक अंडाकार एक चीज़ है, तो अंडे के अंदर जो बड़ी जो जीवात्मा है, वो एक छोटे जीवात्मा है, तो उसमें कुछ डूबते हैं और कुछ निकलते हैं, तो नीचे की तरफ जो लिक्विड भरा हुआ उसमें वो जो निकलते हैं, तो वो बहुत अपनी तेज़ी से, ऐसा लगता जैसे कि ये व्याकुल होके निकले हों, जैसे हमारे शरीर में बहुत सारे हम एक केंद्र हैं और केंद्रित केंद्र में एक हार्डनेस है, तो बाकी हमारे अगल बगल सब सॉफ्टनेस है, और एक केंद्र में हार्डनेस में हम लोग, हम जितने भी यहाँ पे अंडे हैं, वहाँ पे ये अंडे अपने सारे के सारे एक आकार में हैं, एक अनुभव में हैं, और इनका एक अनुभव है कि मैं, हम कुछ ना कुछ हैं, और जो चीज़ ये जो आकार है ये कुछ है, इस चीज़ अनुभव को लेकर के ये वहाँ पर शरीर इस चीज़ को इसलिए उसमें दुख आता है, क्योंकि इसमें जो अंडे जुड़े हुए हैं वो एक अपनी आशा को, उद्देश्य को लेकर के जुड़े हुए हैं, और उसमें अंडे में जो जॉइंट होकर के बॉडी जब बनी है, तो उसमें ये जॉइंट में ये चीज़ आ गई कि इस आधार पर जुड़ तो गए हैं,
मगर इसमें बीज इस चीज का है कि कहीं भाई साहब कब तक रखोगे मुझे, तो हमें कहीं छोड़ तो नहीं दोगे, तो ये दुख उसमें वहाँ पर जड़ के जड़ बीज के हिसाब से उस अंडे में दुख तो है, मगर वहाँ सुख इस बात का है कि हम इनके साथ में जुड़े हुए एक बॉडी हैं। मगर सवाल इस बात का खड़ा होता है कि नहीं ये आप बॉडी हैं तो ये क्या ऐसे ही जुड़े रहेंगे? तो दोनों में है कि ये कब मुझे छोड़ेगा, ये नहीं छोड़ेगा। और इस बॉडी की अगर शरीर की प्रक्रिया के हम देखें, शरीर की प्रक्रिया को देखें, तो यहाँ पर भी बड़ा बहुत बड़ा एक दुख का कारण है। जो दुख का कारण है वो ये है कि इसमें जितनी भी हम बाहर से चाहे ऑक्सीजन लें, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ें, अगर हमने एक बहुत स्वादिष्ट भोजन खाया तो हमने अपने मल निकाला है, तो जो चीज़ निकली है उसमें हमने तो बॉडी में एनर्जी अपनी ले ली है, मगर जो एनर्जी ले ली, प्राणवायु ले ली, जो हमने ताकत ले ली भोजन से, मगर जो भोजन मल के रूप में निकला वो हमेशा ये उसके ग्लानी रहेगी कि उसने अपना अस्तित्व को खोया और वहाँ आपने उसे छोड़ भी दिया। तो इस चीज़ को लेकर के वो बहुत दुखी है, तो उसकी स्थिति में जाकर के हम देखेंगे तो उसने अस्तित्व खोने के बाद में भी उसे कुछ हासिल तो हुआ नहीं, तो दुख उसे तो दुख है। तो दुख की प्रक्रिया ही बदलाव है। अगर हम बहुत गहराई में देखें तो बदलाव संधि विच्छेद जहाँ हो रहे हैं ये देख दुख की प्रक्रिया है। मतलब कि शर्मा जी, इस पूरे बदलाव में हम न बदलने की आकांक्षा करते हैं कि ये चीज़ें बदले नहीं, पर प्रकृति में सिर्फ बदलाव है, सिर्फ चेंज है। हमारे दुख का कारण ये है कि हम ये चाहते हैं कि जो स्थिति बनी हुई है वो स्थिति बरकरार रहे। हाँ, तो हमारी जो चाह है वो उल्टी है प्रकृति की सिस्टम से। सिस्टम है चेंज का, बदलाव का सिस्टम बुरे बदलाव। पर हमारी जो चाह है, आकांक्षा है, वो है कि बदले नहीं। ये देखो अच्छी स्थिति बनी हुई है तो वो तो बरकरार रहे, जो खराब स्थिति है वो चली जाए, बहुत जल्दी चली जाए। तो हमने अपने चाह को ऊपर से लाद रखा है प्रकृति पे। हाँ, इसलिए लाद रखा है क्योंकि हमने मूल को, मूल से हम बहुत दूर आ गए, बहुत दूर आ गए, बहुत दूर आ गए। और हमें एक अनुभव में जो इस ब्रह्मांड के अनेक बदलाव के सामूहिक एक केंद्रित अनुभव हैं, हमने उनको हासिल कर लिया है। और उनको हासिल करने के बाद हम उसी में रहना चाहते हैं, हम वापस नहीं जाना चाहते। हाँ। कि जहाँ हमारा मूल है, जहाँ पर किसी तरीके का बदलाव नहीं, हम मूल में जाएं, मूल सेट के अनुभव में आ गए, अनुभव और अनुभव में अपने आप को सेट कर लिया, अपने में हमने सेट कर लिया है। और सेट करने की वजह से दुख है, दुख इसलिए है क्योंकि हम बदलाव जब करते हैं तो हम किसी चीज को डेवलप करते हैं, और डेवलप करते हैं तो हम किसी चीज, किसी सॉफ्टनेस या किसी हार्डनेस को लेकर के और हम अपने को ही डेवलप करने की प्रक्रिया में रखते हैं और उसको हम त्याग देते हैं। तो जो त्याग देते हैं उसमें बहुत सारे दुख जले जाते हैं, और वो सारे वो भी तो अणु ही हैं जो त्यागे हुए हैं, तो वो दुखी हुए। तो दुख को हम अपने हित के लिए, अपने बॉडी के स्वार्थ के लिए हम इसलिए कर ले, ये काम इसलिए करते हैं क्योंकि हम दूसरे की शरीर से प्रभावित होते हैं कि ये इतने तगड़े हैं तो मैं इतना कमज़ोर क्यों हूँ। तो जब हम यहाँ पर आपस में नाना प्रकार संसार में हम ना रह करके हम उसकी होड़ में लग जाते हैं, उसकी दौड़ में लग जाते हैं कि इनके जैसा ही मुझे होना है, तो उसमें हम बहुत तेज़ी से किसी चीज़ को ग्रहण करके तेज़ी से त्यागते हैं। जैसे हमने तगड़े होने के लिए घी खाया, जल्दी जल्दी घी खाया, बाहर निकाला, जल्दी खाया भी, तो हमने तगड़े हो गए। तो हमने कितनी तेज़ी से हमने काम किया, कितने हमने कितने को ऐसा त्याग दिया कि जो रोते चले गए, हमने उनका सारा अपना अस्तित्व अपने लिए ताकत भर के ले लिया। तो ये सारे बदलाव का कारण है अनुभव, और आपकी जो समानता है नहीं इसमें, नाना प्रकार जो संसार है इसलिए इसके अंदर प्रभावित होना, दूसरे को प्रभावित होने से हम बदलाव में तीव्रता लाते हैं जी। साधारण नहीं जाए, अगर हम अपने मूल में होते तो हम सिंपल रहते कि जब तक है तब तक हैं, जैसे हैं वैसे हैं, जहां हैं जैसे हैं, ठीक है जो कुछ भी है, अभी मर रहे हैं कोई बात नहीं, मर रहे हैं जी रहे हैं, जी रहे हैं ऐसे ही रहना चाहिए। तो अपने को एडजस्टमेंट, अपनी अपना कोई आग्रह नहीं, ना ना आग्रह नहीं, बिल्कुल आग्रह नहीं, बिल्कुल आग्रह आग्रह नहीं उस हालत में, उस हालत तो जिसके बाद आग्रह बिल्कुल खत्म हो जाए,
समझ लीजिए कि वो मूल में है. हाँ वो मूल में है, वो अपने मूल को देख रहा है, देख रहा है. वो हमेशा इस प्रकृति में जो चीज उसके प्रत्यक्ष आ रहे हैं वो उसके अनुकूल जा रहा है, जो चीज अप्रत्यक्ष भी है वो उनको जान रहा है जी. जो अप्रत्यक्ष है उनको भी जान रहा है, जान रहा है, वो दोनों पक्षों को जान रहा है. हम नहीं जान रहे हैं कि हमारे अप्रत्यक्ष में क्या है. अगर हम अपने मूल से हट के बात करें और संसारिक अनुभव में रहें तो हमने इसमें यही आएगी कि हम सामने वाले को देखें और उससे हम प्रभावित हों, तो यही चीज़ आएगी सामने. तो जो आध्यात्मिक साइंस और हमारी जो अपनी योगिक विज्ञान यही कहता है, योगिक साइंस हमारी यही कहती है कि मूल में ही दुख दोनों ओर छुपा हुआ है. बदलाव दो तरीके के होते हैं, तो बदलाव एक में नहीं होता है, बदलाव दो में होता है. तो दोनों तरफ में दुख छुपा हुआ है, वो चाहे संधि से भले चंद सेकंड का दुख हो, मगर सुख के साथ में दुख चिपका हुआ है. इसलिए कि भाई साहब कब तक रखोगे, कब तक छोड़ दोगे, कहीं ना कहीं छोड़ दोगे मुझे, या कब चले जाओगे. तो जो एक अंडों में ही इस तरीके का दोनों में सुख भी है और दुख उसमें छुपा पड़ा है. तो दुख हटाया नहीं जा सकता, सुख बहुत क्षणिक है और दुख उसके बीज रूप में इसमें पूरे ब्रह्मांड में बदलाव की वजह से दुख जो है उस वो हर जगह हर चीज़ में हर एनर्जी में हर जगह हर अंडे में बिल्कुल बीज के रूप में वो स्थित है और उसे आप हटा नहीं सकते. दुख ही इसके अंदर बदलाव ज़्यादा है इसलिए दुख ज़्यादा है, सुख बहुत कम है इस ब्रह्मांड में. कंप्लीट ब्रह्मांड में सुख की मात्रा कम है और दुख की अगर हम मात्रा पे चले जाएँ तो हम बहुत पहले से कह रहे 3% सुख है, फिर 97% जो है दुखी दुख उसके अंदर भरा पड़ा है. तो इसमें योगिक विज्ञान हमारा इस तरीके से इस दुख को जो है मूल से निकालता है. तो अच्छा योगिक साइंस फिर जो साधारण लोग हैं क्या शिक्षा देगा कि दुख तो है ठीक है, अब योगिक विज्ञान की शिक्षा क्या है कि इस दुख से कैसे उभरे या फिर उसको कैसे देखें इस चीज़ इस परिस्थिति. एक अगर एक आम आदमी की तरह अगर हम जीना चाहते हैं तो योगिक साइंस यही एक आपको एक जीने का अच्छा ढंग बताती है कि आप जो है अपने सभी परिस्थितियों के साथ में अनुकूलता से रहें. जो परिस्थिति चाह रही है आप ऐसा रहें. अपने अस्तित्व को जब अस्तित्व अगर आपका बना हुआ है तो दुख जितना बड़ा अस्तित्व है उतना बड़ा दुख है. तो अस्तित्व अगर आपका नहीं है और सामने वाले ने जैसा जो आदेश दिया है वैसा आपने कर लिया है तो लगता है कि आपका अस्तित्व नहीं है और आपकी संसार में बात भी सही है और सब आपको पसंद भी करेंगे और आपको दुख भी नहीं होगा. दुख भी नहीं होगा क्योंकि दुख जब आता है जब किसी चीज़ का अहम जो है अहंकार उस पर बड़ा आकार ले लेता है कि हमसे इस में बड़ा और कोई नहीं है, तब वो दुख का महान कारण होता है. तो ये इसके दुख के संग एडजस्टमेंट करने के लिए एक ही तरीका है कि आपके सामने जो परिस्थिति है वो आपसे क्या सहायता चाहती है आप पहले उसकी मदद तो करें. अब मदद करें तो करते रहें हम फिर उसके बाद आप हमसे बात करें कि मदद करने में आपके सामने से अब इतने दिनों के बाद में आप में कुछ बदलाव आया क्या. कि जब आप में कोई बदलाव आया मदद करने के बाद में आपके मन बुद्धि में एक बदलाव आएगा, इस ब्रह्मांड में भी एक आपके लिए बदलाव आएगा. कि मन बुद्धि तो आपकी बदलाव आएगा, ये नेचर आपकी मदद के लिए खड़ी हो जाएगी क्योंकि आप अनुकूल हैं, ये नेचर आपकी मदद में आ जाएगी तो आपको दुख जैसी फीलिंग रहेगी नहीं. तो रहेगी नहीं तो वो आपको दुख होगा, जिनकी समझ में दुख होगा उनके लिए होगा मगर आपके लिए नहीं रहेगा. आपके नहीं रहेगा इसलिए क्योंकि आप परिस्थिति के बिल्कुल अनुकूल हैं. प्रतिकूलता जब हम परिस्थिति के रहते हैं तब हम दुखों को जन्म भी देते हैं यहाँ पर से और दुखों को बढ़ाते भी हैं. तो यहाँ दुख बढ़ते हैं. तो ये योगिक साइंस जो है इस तरीके से मूल में और व्यापक में दुख की जो है परिभाषा बताती है. सो अकॉर्डिंग टू योगिक साइंस हाउ कैन वी द मेन क्वेश्चन इज हाउ कैन वी गेट रिड of this situation where you know the whole existence you can say or at least where we live most of the situations okay is full of sorrow. Okay, our life is full of sorrow, most of us. Now how to get rid of it, how to get rid of the situation. Okay, the only
you know, way out to get out of it situation is firstly to wake up to our original nature, okay, who we are. And once we recognize our original nature, our mool, then we will learn how to adapt to any kind of situation, okay, whatsoever comes, whatsoever situation comes in our life, okay, we should be able to adapt to it. So adaptation is required. If we can adapt to any kind of situation, then there will be no ego. And if there is no ego, then you know, any kind of, you know, situation cannot touch us, okay. So how can we remain untouched by any kind of situation? This is the teaching of yogic science. And yogic science teaches one very, very fundamental thing. Let us recognize our real nature, where there is no experience, there is no sukh or dukh, happiness or sadness. Once we realize our nature, then any kind of situation will have no effect on our own being. And in this way, we will be learning how to adapt to any kind of situation. You see, situation is outside of us. Okay, we in our original nature, okay, has nothing to do with any kind of situation. Situation cannot have any effect on our real nature. But if we live in any kind of experience, if we identify with any kind of experience, then that experience gives us this sorrowness. I mean, this sorrow, right? So the fundamental thing is to recognize our real nature and to adapt to any kind of situation which comes in our life, and we'll always be happy, you can say. Will not be touched by any kind of situation, negative or positive. Thank you very much.